ये फीडिंग मांग रहे हैं अपनी माँ से, ये माँ है इनकी। को देखें, ये उड़ उड़ के तो मेरे पास आ रहा है, चला जा। ये देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप खैर अफियत से होंगे। अच्छा भाई, मैं हूं जायद राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल व्लॉग्स बाय मलाल। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा आपसे रिक्वेस्ट होती है कि मेरे चैनल को अपने फैमिली फ्रेंड के साथ सब्सक्राइब कर दें। आप तमाम दोस्तों का शुक्रिया। तो वीडियो को बढ़ाते हैं आगे की तरफ। आज वीडियो की शुरुआत की है जनाब, ये मेरा एक अदद मिट्ठू है। मिट्ठू बैठा हुआ है टीवी लाउंज में, ये देखें। मिट्ठू आजा, चलें ऊपर, चलेगा? तो ये है मिट्ठू। मिट्ठू आएगा फिंगर के ऊपर बैठेगा। नहीं बैठता आज, क्यों? बैठो ना, आइए। ये देखें जी, मिट्ठू बैठ चुका है फिंगर के ऊपर। तो मिट्ठू को लेके चलते हैं ऊपर। चले मिट्ठू कि नहीं जाना? नहीं, आप इधर ही बैठो, ठीक है। ये है मिट्ठू का केज। मिट्ठू अपने केज के ऊपर बैठा हुआ है मिट्ठू? अंदर जाएगा या ऊपर ही बैठेगा? हैं ओए ओ मिठिया। तो जनाब, ये मैं ऊपर आ चुका हूँ। ऊपर आके अपने दूसरे जो बर्ड्स हैं, मिट्ठू के बाद अब इनकी बारी आई है, इनका नंबर है। इनके डालते हैं इनकी फीड वगैरह, तो दाना पानी इनको डालते हैं और आपके साथ शेयर करते हैं इंशाअल्लाह। ये मैं पहली बार आया हूँ पहले नंबर पे, पहली बार नहीं, पहले नंबर पे छोटे शेरू को खोला है। ये देखें, इसको ये रोटियां वगैरह डाली हैं, गीली थी रोटियां। ये अपनी रोटी खा रहा है। इधर देखें, ये मादी है। ये इतना बाजरा पड़ा हुआ है यार, ये बाजरा ये भी नहीं खाते। ये देखें कितना बाजरा पड़ा हुआ है। ये देखें, ये सारा। वो देखें, एक और जूनियर शेरू हैं अंदर, वो बंद किए हुए हैं। ये देखें, मुर्गी मुझे देख के ना बोलना शुरू कर देती है, जैसे अंडा देने वाली होती है ऐसे बोलती है। ये देखें जी, जूनियर शेरू माशाल्लाह लगा हुआ है जी, दड़ो दड़। ये दे मारते 4.5। ये भी जा रही है लेकिन डर रही है। ये इसको अलहदा से इधर रोटी डाल दी है एक बर्तन में, ये खा रही है वहाँ से। ये भाई साहब, ये बाजरा देखें, कितना बाजरा यार ज़ाया हो रहा है हमारा। ये इनको देखें, लगे हुए हैं। ये इतना बाजरा है, ये देखें, ये यहाँ पड़े पड़े ना, ये बाजरे के यहाँ पे पौधे निकलना शुरू हो गए हैं। ये चेक कर सकते हैं आप। ये इनको बाजरे को करते हैं साफ़ यहाँ से। ये इनके पास हैं, इनको भी मैंने बाजरा वगैरह डाला है। ये चेक कर सकते हैं आप, ये बाजरा वगैरह खा रहे हैं यहाँ से। ये चेक करें। ये इनको इसलिए बंद किया हुआ है ना, ये जो दूसरे बड़े हैं ना, बड़े वाले शेरू साहब, ये मारते हैं हर चीज़ को, चाहे वो कबूतर हों, चाहे बच्चे हों मुर्गी के, कबूतर के बच्चे हों, इन सब को मार देते हैं। यहाँ पे ना एक, ये आपको मैं चेक करवाता रहता हूँ। ये है अंडों पे बैठा हुआ। इन्होंने पहले एक बच्चा निकाला है, वो बच्चा गिर गया यहाँ पे, अच्छा भला बड़ा हो गया था। लेकिन ये जो है ना शेरू साहब, इन्होंने मार दिया है उसको, नीचे गिरा है। तो यार ये बहुत बाजरा ज़ाया हो रहा है। तो ऐसा करते हैं, इन कबूतरों को खोलते हैं, वो आएंगे यहाँ पे अंदर, तो वो ये खा लेंगे। चलें चलते हैं, इनको खोलते हैं बाहर। ये इन सब को मैंने खोल दिया बाहर, ये चेक कर सकते हैं। ये जाएंगे उधर अंदर,
तो वो बाजरा जो है ना वो खाएंगे इंशाल्लाह। तो ये जो रोटी है ना, ये पहले तो डालते हैं, ये वाइट हीरा गैंग है, इसको डालते हैं, इसके आगे रखते हैं, फिर शेरू के आगे रखेंगे। ये चेक करें जी, ये वाइट हीरा गैंग के आगे रोटी रखी है, ये खा रहे हैं। तो हम चलते हैं उधर, उस केज में चलते हैं, ताकि कबूतर, ये देखें, इनकी खुशी की अंतहा नहीं रहती जब इनको खोला जाता है। तो चलें, ये केज और खोल देते हैं ताकि वो अंदर आ सके। ये हाथ पे ज़्यादा खुश होकर खाता है, जैसा कि मैं आपको डेली दिखाता रहता हूँ। इसने भाई साहब रोटी भी तुन के खाई है, तुन के मतलब ये देखें, इसका पोटा भाई ऐसे लग रहा है कि फट रहा है, लेकिन ये फिर भी जो है ना, ये चेक कर रहे हैं इसका पोटा, ये ना इस तरह लग रहा है जैसे फटने लगा है, लेकिन ये फिर भी बाज नहीं आता, फिर भी हाथों की तरफ ही देखता रहता है। ये जी मैं आ चुका हूँ यहाँ पे सीनियर शेरू के केज में, इसको रखा है ये रोटियाँ। वो वाइट हीरा गैंग तो नहीं खा रहे थे, उन्होंने थोड़ी सी खा के तो बस फेंक दी है, फेंक नहीं दी, हट गए हैं। तो ये मैं आके आपके सामने ये इनके सामने आके रखी हैं, ये माशाल्लाह से दड़ा दड़ खा रहे हैं। ये देखें, ये इधर आ चुके हैं पानी के ऊपर, ये नहा रहे हैं पानी के बीच में, ये चेक कर रहे हैं इनको। मैंने इनको खोला है कि ये उधर दाने वाने खाएं, और ये जो है ना इधर भाई साहब नहा रहे हैं। ये भी बाहर निकली हैं आज खाने के लिए। बड़ी हैरानगी हुई है मुझे इनको देख के कि ये आज बाहर निकली हैं मेरे देखते हुए, क्योंकि ये इनको मैंने कभी नहीं देखा, कितने दिन हो गए मैंने इनको नहीं देखा बाहर निकलते हुए। चलें, आज ये भी बाहर निकल आई हैं, ये भी एक मौजज़ा ही है। चलें, इनको खाने देते हैं, तंग नहीं करते इनको। यार ये जो है ना, ये वाली, ये तो जूं ही आँख से ओझल हो ना, तो ये फटाफट पौधों की तरफ आती है। ये स्टील इधर जो है ना नहा रहे हैं, ये देखें इनको, ये वो भी आ गई है, वो ये एक और आ गया है। बताया था ना कि ये जूनियर शेरू के केज में इनको छोड़ते हैं ताकि ये जो बाजरा वाजरा पड़ा हुआ है ना ये खा सकें। तो इन्होंने भाई साहब ये देखें तकरीबन सफाया कर दिया हुआ है। ये आए हैं, वो कुछ आगे वो देखें मट्टी में लगे हुए हैं, कुछ ये जी खा पी रहे हैं। यहाँ पे बहुत ज़्यादा बाजरा पड़ा हुआ था, इसको थोड़ा सा ऐसे ना करते हैं। ये ले, अभी ये खा लेंगे मज़ीद। तो ये लें जनाब, इनको फिर अपने केज में कर दिया है, ये आ चुके हैं अपने केज में। इनको बाजरा वगैरह डाला है, ये यहाँ से बाजरा वगैरह खा रहे हैं। अंदर चलते हैं, अंदर आपको दिखाते हैं इनके अंडे बच्चे। ये जी, ये मादी आई हुई है अपने बच्चों को फीडिंग करवाने के लिए, ये चेक कर सकते हैं। ये बच्चे हैं इसके, इससे मांग रहे हैं जी दाना। एक ये है जी, चेक कर रहे हैं इसको, ये अंडों में बैठा हुआ है जी, ये चेक कर रहे हैं इसको, ये मांग रहे हैं। ये शेरू एंड कंपनी खा पी के तो फिर बैठ चुकी हैं।
अपनी जगह पे। तो ये है एक अददंडा, ये चेक करें। शेरू बाहर निकल आया, शेरू कुछ ये चल, ये जूनियर शेरू एंड कंपनी को अंदर बंद कर दिया है। ये जवान अभी लगे हुए हैं बाजरा खाने में, स्टिल लगे हुए हैं। शेरू एंड कंपनी जो है ना, ये भी ये छोड़ के तो मुंह मोड़ लिया इन्होंने। इनको जाके चेक करते हैं इस वाइट ने भी कोई अंडा दिया है या नहीं दिया। पहले जो अंडा मैंने आपको दिखाया ना, वो रेड वाली मुर्गी है, उसने दिया है। इसका देखते हैं कहीं, इसका भी नहीं है जी, अंडा वंडा कोई नहीं दिया इसने। ये इधर अंदर ही है। ये इनको बाजरा डाल दिया है, पानी इनके आगे पड़ा हुआ है। ये है एक अदद सुरखाब। ना फिर इनके आगे रख दिए हैं, बाजरा भी यहाँ पे डाल दिया है, पानी भी यहाँ पे पड़ा हुआ है। जब जब इनको भूख लगेगी ना तो खाएंगे, और प्यास लगेगी तो पिएंगे। ये सारा कुछ इनके आगे वाफर मकदार में पड़ा हुआ है। इनको करते हैं लॉक। ये हो गया जी लॉक। इनको भी करते हैं लॉक। तो सब को कर दिया लॉक इनके दाना पानी के बाद। तो पानी भी डाल दिया, दाना भी डाल दिया सबको। अब चलते हैं पौधों की तरफ, आपको दिखाते हैं पौधे। ये जो पानी है ना, ये हमने रखा हुआ है, ये ऊपर से ये मोमटी है ना, ये पाइप है, बारिश का पानी आके यहाँ पे गिरता है। या मोटर वगैरह लगाते हैं ना, टैंकी फुल हो जाती है तो ये पानी आके यहाँ पे गिरता है। तो ये हैं हमारे पौधे, चेक करें माशाल्लाह से। ये किसी चीज़ की बेल वगैरह लगी हुई है। इस तरह से ये सारे पौधे हैं, चेक कर सकते हैं। ये फूल वगैरह निकाले हुए हैं इन्होंने आज। ये इसके साथ नहीं पड़े हुए फूल। ये हो गए पौधे। तो इसके साथ ही भाई साहब आज की वीडियो का करते हैं यहीं पे अख्ताम। होप्स हो कि आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट्स कीजिएगा और चैनल को अपने फैमिली फ्रेंड के साथ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप तमाम दोस्तों का शुक्रिया। तो मिलते हैं कल एक नई और अच्छी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। ये देखें भाई साहब, ये स्टिल इधर देख रहा है। अभी मैं इसको हाथ है, ये देखें इसका पोटा फटने वाला हुआ है। तो जो ही याद करो तो ये भाग के आता है कि मुझे फिर कोई खाने के लिए। ये भी लगे हुए हैं, अभी तक खा रहे हैं माशाल्लाह से। इधर जाएं तो वो वाइट हीरा, वो भी सुरखाब भी आ चुका है उसके साथ।